हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज का ये वीडियो जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है कभी कभी फ़नी वीडियो बनाते हो, रिएक्शन वीडियो बनाते हो, तो उसके पीछे जो है आपको कभी कभी साउंड इफ़ेक्ट्स ज़रूरी होता है। ठीक है, फ़नी साउंड इफ़ेक्ट्स होता है ज़रूरी। उस साउंड इफ़ेक्ट्स को आपको कैसे डाउनलोड करना है, इस वीडियो में मैं आपको पूरी तरीका बताऊँगा। उसको यूज़ करने के बाद क्या आपको यूट्यूब जो है कॉपीराइट क्लेम देगा, नहीं देगा। आप बिल्कुल मत डरो, ठीक है। चलो चलते हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर। दोस्तों, आपने देखा कि आपको मैंने पूरी तरीक़ा से बताया कि आप कैसे डाउनलोड कर सकते हो, अच्छी तरह से यूज़ कर सकते हो। इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, एंड चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।